हेलो फ्रेंड्स। तो आज का हमारा जो शब्द है वो है नेचर। नेचर को हिंदी में क्या कहते हैं, इसका क्या मतलब है, जानते हैं। नेचर का मतलब होता है प्राकृतिक या प्रकृति का। पहले उदाहरण समझते हैं। आई लव स्पेंडिंग टाइम इन नेचर। मुझे प्रकृति में समय बिताना पसंद है। दूसरे उदाहरण समझते हैं। द ब्यूटी ऑफ नेचर इज अमेजिंग। प्रकृति की सुंदरता अद्भुत है। तो नेचर मतलब प्रकृति। ऐसे ही और नए शब्द सीखने के लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लें।